अनबॉक्सिंग ये देखो आज इस डब्बे में क्या है। मैंने आज ही आया था ये पार्सल, सो मैंने ये ले लिया एंड इसे पेपर कटर से कट कर लिया। टंडरा यहाँ हॉट ग्लू गन मैंने ऑर्डर किया था तो ब्लू कलर का, बट आ गया रेड पिंक कलर का। बट डोंट माइंड, ये भी प्रिटी लग रहा था। पिंक हार्ट वालों, लव यू गाइस, लाइक माय वीडियो प्लीज़। मैंने हॉट ग्लू गन के जो ग्लू थे वो इंसर्ट करके देखा। ओह नाइस वर्क, बहुत ही अच्छा वर्क किया ये। ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं पड़ा। इसके साथ 10 स्ट्रिप भी आए जो ग्लू थे।